एक बार एक रामू नाम का किसान था। उसके पास 2 बैल और एक हल था। लेकिन एक दिन बीमारी से एक बैल मर गया। अब उसके पास सिर्फ नंदू बचा, एक मजबूत लेकिन बूढ़ा बैल। लेकिन रामू ने हार नहीं मानी। उसने खुद नंदू के साथ हल जोता, खेतों में काम किया। कभी खुद हल खींचता, कभी नंदू करता। नंदू कोई साधारण बैल नहीं था। जब रामू थक जाता, वो खुद हल के पास आकर खड़ा हो जाता, मानो कह रहा हो, चलो मालिक, मिलकर करेंगे। एक बार रामू बीमार पड़ गया। नंदू खुद रामू की झोपड़ी से निकलकर भागा और जोर से रंभाया और लोगों को इशारा किया जैसे वो मदद मांग रहा हो। गांव वाले दौड़े और रामू को अस्पताल ले गए। रामू की जान बच गई। सबने कहा, ये तो बैल नहीं, फरिश्ता है। धीरे धीरे रामू ने सरकारी मदद से एक छोटी मशीन खरीदी। लेकिन उसने नंदू को कभी नहीं छोड़ा। वो कहता, जिसने बुरे वक्त में मेरा साथ दिया, उसे अच्छे वक्त में कैसे भूल जाऊं।